यार ये सब हम नहीं जानते, अब्बा ने बोला ओके है तो ओके है। और मुझे तो लगता है अशफाक अंकल का दिमागी तवाजुन खराब हो गया है। क्या बोल रहे? अब्बा का ज़हनी तवाज़ुन खराब, अब्बा का नहीं, पूरी फैमिली का ज़हनी तवाजुन खराब हो गया है। पूरी फैमिली मारे तो नहीं। पैसे निकाल। अच्छा पैसे अभी मेरे पास ज्यादा नहीं है, कुल 2000 रुपये। निकाल। ये लीजिए। और शाम तक ना 50,000 का इंतजाम कर लियो, नहीं तो तू मिला के। और 50,000 रुपए का ये करेंगे क्या? इनसे तो अच्छे डाकू होते हैं, ये तो मारते भी, पीटते भी, जलील भी करते हैं और पैसे भी लेते हैं। या अल्लाह, क्या बनेगा इनका।